तो दोस्तों आज हमारे पास आई थी ये वॉशिंग मशीन की मोटर, जो कि बॉस मोटर में लगती है। ये देखिए हम इसको खोल रहे हैं, लेकिन इसकी पंखी काफ़ी दिनों से ये मोटर रखी हुई थी तो जाम हो गई है। तो हमने पहले इसको हथौड़ी से ठोक के देखा, लेकिन नहीं खुली। उसके बाद हमने इसमें फ्लेम जलाई, गैस वेल्डिंग वाली फ्लेम। उसके बाद भी नहीं खुली ये। इसके चलते हमने काफ़ी प्रयास किया, आप देखिए इस वीडियो में। देखिए हमारे पास ये छोटी वाली केन है गैस की, और नोजल भी है हमारे पास। तो हमने लेके आया, फिर इसको चालू किया और फिर इसको हीट किया। उसके बाद भी नहीं निकली है, तो उसको काफ़ी ठोकना पड़ा। तो दोस्तों हमने काफ़ी कोशिश की, लेकिन इसकी पुल्ली भी नहीं निकल रही थी। तो हमने ज़बरदस्ती इसकी पुल्ली को तोड़ दिया। तो नई पुल्ली डालेंगे, क्योंकि खुल नहीं रही थी। काफ़ी सारी मशक्क़त करने के बाद भी नहीं खुली वो। ये देखिए, हाथ से भी लगा के देखा, फिर हमने इसकी पुल्ली टूट चुकी थी, लगा के देखा। तो उसके बाद हमने पहले इसकी फाइबर वाली जो फैन ब्लेड है उसको तोड़ दिया, और उसके बाद हमने पीछे से इसमें छेनी मारी, तब जाके खुली है। देखिए वीडियो में आगे, ये देखिए छेनी का इस्तेमाल करना पड़ा, जब जाके पुल्ली खुली। और हीटिंग पे है, ये भी हीट किया हमने दोबारा इसको, उसके बाद खुली। इसमें प्रॉब्लम कुछ नहीं थी, बस ये जाम हो गई थी। तो हमने इसको ऑयल ग्रीस करके फिर से इसको फिट करके टेस्टिंग करके देखिए कि देखिए आप।